नमस्कार प्यारे दोस्तों, आयुर्वेदिक चैनल आरोग्य भव में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में डेल्टा प्लस वेरिएंट के बारे में जानकारी दी थी। तो दोस्तों, डेल्टा प्लस वेरिएंट वाली वीडियो में मैंने जो आपको लक्षण बताए थे, उन लक्षणों से मिलते जुलते यदि लक्षण आपको कहीं भी किसी के भी अंदर नज़र आते हैं तो उन लक्षणों के कारण होने वाली समस्याओं से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं और कैसे अपना बचाव कर सकते हैं, इसके लिए मैं आपको जानकारी इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आजकल मौसम चेंज हो रहा है। मौसम चेंज होने के कारण आमतौर से लोगों के अंदर कुछ खास लक्षण देखने को मिलते हैं, जो कि बड़े साधारण तरीके से लोगों को अंदर पाए जाते हैं। जैसे बार बार सूखी खांसी उठना, सीने में दर्द होना, सिर में दर्द होना और कनपटियां यानी कान के पीछे के हिस्से में दर्द होना, पेट और कमर में यानी पेट के पिछले हिस्से में कमर में दर्द होना या सीने में घुटन जैसी महसूस होना, मुंह सूखना और बार बार प्यास लगना और मुंह का स्वाद कड़वा या कसैला हो जाना और स्वर यानी आवाज बैठ जाना या बदल जाना, इस प्रकार के आम तौर से लक्षण इस सीजन में देखने को मिलते हैं, जो कि डेल्टा प्लस वेरिएंट के लक्षणों से मिलते जुलते हैं। दोस्तों, इन सभी लक्षणों के कारण उत्पन्न होने वाली समस्याओं को दूर करने के लिए आप एक शास्त्रोक्त आयुर्वेदिक औषधि का सेवन कर सकते हैं, जिसका नाम है वृहत वासा अवलेह। ये वृहत वासा अवलेह, इसके बारे में मैं पहले भी आपको जानकारी दे चुका हूँ, लेकिन अब फिर दोबारा मैं आपको समझा रहा हूँ। इस प्रकार के लक्षण, ये जो मैंने अभी आपको बताए हैं, यदि इन लक्षणों के कारण समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं तो इन समस्याओं को दूर करने के लिए आप वृहत वासा अवलेह का सेवन कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था, ये वृहत वासा अवलेह दूध पापेश्वर कंपनी का, ऊंझा कंपनी का या नागार्जुन कंपनी का ही लेना है, क्योंकि इनकी क्वालिटी अच्छी मानी जाती है। दोस्तों, वृहत वासा अवलेह को लगभग आधा चम्मच की मात्रा में लेकर हल्के गर्म दूध से इसका सेवन करना है सुबह नाश्ता करने के 1 घंटे के बाद और शाम को भोजन करने के 1 घंटे के बाद आधा आधा चम्मच दोनों टाइम आपको हल्के गर्म दूध से इसका सेवन करना है। इसका सेवन करने से ये सभी प्रकार के ये लक्षण जो मैंने अभी आपको बताए हैं, ये सभी लक्षण यदि हैं तो इन सारी समस्याओं को दूर करने में ये बहुत ही कामयाब औषधि के रूप में काम करता है। दोस्तों, ये वृहत वासा अवलेह एक आयुर्वेदिक शास्त्रोक्त औषधि है, जो कि सैकड़ों सालों से सेवन होती आ रही है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आज की ये वीडियो आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी और अगली वीडियो में मैं फिर आपके पास आऊँगा एक नई स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर। आप सब लोग स्वस्थ रहिए, सुखी रहिए। धन्यवाद।